हेलो फ्रेंड, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं 5mm शार्प कनेक्टर। ये मैंने ख़रीदा है लोकल मार्केट से 199 रुपीज़ का। और इसकी बैक साइड पे प्रोडक्ट की डिटेल दी हुई है। तो चलिए दोस्तों, इसको हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करके आपको दिखा देते हैं। तो मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों, ये हमारा फर्स्ट वाला रेंच है स्नेक नोज, जो हमारे स्पेयर पार्ट को फिटिंग करने के लिए है। ये हमारा सेकंड वाला है रेंच, जो हमारे शार्प कनेक्टर को होल्ड करके रखेगा। ये काफ़ी हेवी मेटल का है। और ये हमारा 5mm शाफ्ट, ये भी बढ़िया क्वालिटी का है। इसमें 2 नट बोल दिए हैं। और ये हमारा 5mm होल है। दोस्तों, आप इसे ड्रिल चक लगा के ड्रिल मशीन भी बना सकते हो। ये हमारा एलेंकी है। ये हमारे शाफ्ट के दोनों नट बोल को लूज और फिटिंग करने के काम आएगा। ये हमारे स्पेयर पार्ट है, इसको भी हम खोल के देख लेते हैं। तो ये फ्रेंड हमारा ब्लैक वाला पार्ट है, ये मेटल का है। ये हमारा दूसरा पार्ट है सिल्वर वाला, इसमें 4 होल दिए हुए हैं और ये डिस्क के ऊपर आएगा। और ये दोनों ऐसे जुड़ेंगे और इसमें हमारा डिस्क होल्ड हो जाएगा। हम पहले ब्लैक वाला पार्ट लगा देते हैं हमारी 5mm शाफ्ट पे। इसको ऐसे अंदर फंसा देना है। फिर हम लकड़ी काटने वाली एक ब्लेड ले लेते हैं। इसमें हम एक रिंग लगा देते हैं ताकि हमारा ब्लेड सेंटर हो जाए। इसमें हम सिल्वर वाला हमारा दूसरा पार्ट लगा देते हैं। हमारे दोनों रेंच को लेके हम इसको अच्छे से फिटिंग कर लेते हैं। तो ये फ्रेंड हमारा डिस्क फिटिंग होके रेडी हो गया है। हमारे पास है ये 12 वोल्ट 775 DC मोटर, इसको यूज़ करने वाले हैं। तो दोस्तों, इसे हम DC मोटर में हमारे शाफ्ट को अच्छी तरह से बिठा देते हैं। इसमें से ज़रा सा गैप रखना पड़ेगा, वरना इसके साथ अटैच हो जाएगा। इस एलेंकी की मदद से इसको हम अच्छे से कस देते हैं। ये हमारा वुड कटिंग टूल बनके अब तैयार हो गया है। इसको हम 12 वोल्ट की बैटरी से चला के आपको दिखा देते हैं कैसे वर्क करता है।
तो देख सकते हैं आप दोस्तों, ये काफ़ी स्मूथ चल रहा है और ज़रा भी वाइब्रेशन नहीं हो रहा है और अच्छे से वर्क कर रहा है। दोस्तों इससे मैं कुछ लकड़ियाँ काट के नहीं दिखा सकता सेफ्टी के हिसाब से, बाकी ये वुड कटिंग के लिए बढ़िया टूल बन सकता है। अब हम ले लेते हैं मेटल कटिंग डिस्क। इसे भी मैं 12 वोल्ट की बैटरी से आपको चला के दिखा देता हूँ ये कैसे वर्क करेगा। तो आप दोस्तों देख सकते हैं, इसे भी हमने फिटिंग कर लिया है अच्छी तरह से और ये हमारा टूल बन के रेडी हो गया है। इसको भी हम 12 वोल्ट बैटरी से चला के आपको दिखा देते हैं कैसे वर्क करता है। दोस्तों ये भी सही से वर्क कर रहा है और ये काफ़ी स्मूथ चल रहा है। तो इसे एंगल ग्राइंडर आप बना सकते हो। इसमें जितना भी आपका डीसी मोटर पावरफुल होगा उतना ही अच्छे से वर्क करेगा और ये टूल एकदम सही काम कर रहा है। तो चलते हैं अगले टूल की ओर, जिसके लिए मैंने ये प्रोडक्ट प्रोसेस किया है। इसको भी हम आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ हम बाइक का पार्ट यूज़ करने वाले हैं। इसको हम स्पार्क बोलते हैं, जो टाइमिंग चेन के साथ अटैच होता है। ये भी हमारा टूल फिटिंग होके रेडी हो गया है। इसको भी हम दिखा देते हैं कैसे वर्क करता है। तो दोस्तों ये भी सही से वर्क कर रहा है और बढ़िया तरीके से चल रहा है। इसको मैं अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट में यूज़ करके देखूँगा, इसलिए मैंने ये प्रोडक्ट परचेज़ किया है। इस टूल के साथ हम टाइमिंग चेन का उपयोग करने वाले हैं। और सेलेक्टर मोटर का भी पार्ट यूज़ करने वाले हैं। तो आप भी दोस्तों अलग अलग टूल यूज़ करके आप भी बहुत सारे प्रोडक्ट इसे बना सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे वीडियो को लाइक
और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।